वेलकम गाइस, सब्सक्राइब करो मेरा चैनल में। पिछली 2 गेमों में वो स्कूल स्टेडियम गया था, पर वहाँ मेरे को बंदों ने बहुत जल्दी जल्दी मार दिया। नूब प्लेयर हूँ तो ऐसा चलता ही रहता है मेरे साथ। तो ये जगह तो शर्म ना आती, होली चली गई। मैं रिपोर्ट करता हूँ। जैकेट गंदी कर दी, मम्मी डांटे पड़ेगी अब तो। तो दोबारा का कपड़े गंदे कर देता है। मैं तो उरा ये क्या हो गया रे यार। पैसा भी ना नया फ़ोन निकलवा लूँगा, नहीं तो चैनल चल गया तो एक बार। इस गधे की वजह से इतना दूर उतरना पड़ रहा है। यहाँ कोई आसपास गाड़ी बाइक दिख रही है? यहाँ कछु भी ना है। रहा वो ही गाड़ी। अबे ये क्या दिखा रहा है ये? इतनी से तो एक मैं तो कुछ करा ही ना है। पिछले मैच का तो नहीं दिखा रहा। पिछले मैच मैंने यही 2 बंदे मारे थे। रेयू सटिया आ गया यू। अबे ये क्या है? तवा बाहर, बीच सड़क पे तवा। कछू तवा आता है याद। उन लोगों को पता चल गया मैं नूब हूँ। ये पचियाक राइस गन को कौन लेगा? टीडीएम करो, मुझे पेटीएम करो। ये पचियाक। आप लोग मेरा चैनल सब्सक्राइब करो और आगे 3 को सब्सक्राइब करो। उन 3 से बोले कि ये चैनल सब्सक्राइब करके आगे 3 को सब्सक्राइब करने के लिए बोले। ऐसा करके एक दिन मेरी भी जय होएगी। नंबर 2 नोक मेरे को रिक्वेस्ट भेज रहा था। प्रो प्लेयर है मेरा। मैं यहाँ क्यों आ गया घूम फिर के? सो गाइस यूएमपी में इसलिए लेता हूँ, अगर इसको मिल जाते रिकॉइल कम करती और डैमेज भी सही दे देते 6x लगा के, तो एक तरह से स्नाइपिंग का काम भी कट जाती है नूब प्लेयर्स के लिए। फ्लेयर मिल जाए तो अलग ही बातचीत आएगी फिर तो। अरे ये क्या कर दिया मैंने? माहौल ठंडा लग रहा है कुछ, कोई नहीं दिख रहा। SKS नाची है। SKS का डैमेज इतना नहीं है। पूरा लेवल 3 का रोन भाई वाला टकला। अरे ये सो गाइस मैं तो रोन डायनोबो सोल मॉर्टल की वीडियोस देखता हूँ और कैरी मिनाटी की कम देखता हूँ।
ड्रॉप ड्रॉप लूटने चलते हैं। बंदे आएंगे, देखेंगे। अरे बॉट है, बच गया यूँ तो, इसी से मार दूंगा। हाय गाइस, सब्सक्राइब कर दो मेरा चैनल। ये तो सटी आ गया। काम की चीज़ दे गया कुछ तो, चल कोई नहीं। मेरा उल्टी साइड क्यों जा रहा हूँ मैं? रेड जोन है यार, रेड जोन में बहुत बार मरा हूँ तो मेरे को डर लगता है। और ड्रॉप, और बस कोई लूटने ना आया हो। कोई पट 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 चालू कर दे अपनी मौज। वो आ रहा है बंदा, अरे बंदा आ रहा है। पेन किलर दिया भाई साहब ने। अरे मिल गई। एक तो 10 सेकंड लेती रिलोड होने में, पिन न चढ़ जाती है। अब चला जाए, नहीं तो बंदे आ जाएंगे। दूसरा ड्रॉप भी देखते हैं। रेयू और मैसेज आते रहे, ये फिर आ गया। शर्म ना आती इनको, इनको बताना है कि मैं कौन हूँ। या गोली तो बतेरी हो गई। अरे मैं नहीं जा रहा उसको मार। अरे बंदा है इधर तो। अरे वो रहा वो रहा वो रहा। अरे देख ना पा रहा क्या ये मेरे को? अरे मर जा। हाँ, अरे मैंने रिलोड क्यों मार दिया यार, आदत है। लेट्स गो। टीममेट एक जिंदा है, नंबर 4 लेने चले का। आयु तो जोन में मरेगा शायद।
भैया मैं तो जाना रहा, चला आ रहा हूँ यार, तू बुरा मान जाएगा नहीं तो। पेट्रोल ना है पर रेड जोन है। कहाँ है यार यू? अरे यू टाइम पास कर रहा है। ये क्यों पी रहा हूँ, जोन आ रहा है इसलिए पी रहा हूँ। ये और आ गया, सही लिखा आ गया। अरे वाह, अरे आ जा यार। आ जा आ जा। मैं जा रहा हूँ। अरे मिल्खा सिंह, बैठना है तो बैठ जा। यार सोतड़े सोता रहा। अरे स्क्वाड बचा दी क्या मेरे हिसाब से? मेरा बड़ी इस टीममेट ने तो दिमाग खराब कर रखा है। नो प्लेयर भी कभी कभी काम आ जाए। कौन है वो दोनों? किल तो मेरे पास ही आएंगे, क्या मिलेगा मार के? 4x दे दिया। मेरा जल्दी मर जा तू, टाइम बर्बाद कर रहा है। मैं तो जा रही हूँ, आ जियो तू। अरे मैट किट क्यों लगा रहा हूँ? 6 वो पड़ी हुई है, बता। उस घर में बंदे हैं। वो रहा। कौन सा एक्स? 4x 2x इसमें। तू भी निकल, तू भी निकल। स्मोक ग्रेनेड भी नहीं यार। वो रहा वो रहा वो रहा। जरा चिकन डिनर। MVP बन गया भाई साहब। यो नूब दिखे था यू तो, मतलब बोट। नूब तो मैं हूँ। हंसूँ जरा इस पे थोड़ा।
क्या क्या था इसमें रहा, मेड किट ले रखी है। गाड़ी ना है कोई। चलो 100 की 100 गोलियां मारते हैं। ये इसी बात पे किंग फिशर। अब 10 सेकंड में। चल जा 20 हो गई।